नंबर 1। तसव्वुर करें, एक ऐसा दरख्त जो 5000 साल से जमीन पर खड़ा है। ये दरख्त फिरौन के दौर से भी पुराना है और अब भी जिंदा है। नंबर 2। आपके जिस्म का सारा खून सिर्फ 1 मिनट में पूरे जिस्म का चक्कर लगा लेता है। हैरत अंगेज है ना? नंबर 3। बहर ओकियानूस आहिस्ता आहिस्ता फैल रहा है, जैसे जमीन अपनी शक्ल बदल रही हो, और ये तब्दीली मुसलसल जारी है। नंबर 4। अगर आप समझते हैं कि आसमान में सितारे सबसे ज्यादा हैं, तो जान ले जमीन पर मौजूद रेत के जर्रे सितारों से भी ज्यादा हैं। नंबर 5। सबको लगता है सबसे बड़ा सहरा सहराए आजम है, लेकिन हकीकत यह है कि दुनिया का सबसे बड़ा और खुश्क सहरा अंटार्कटिका है।